दोस्तों इस वीडियो में बात करते हैं अपन कफ की। अगर किसी को खांसी की समस्या है, और आज की तारीख में खांसी की समस्या बहुत ही कॉमन हो रही है, और खांसी है और खांसी के साथ साथ में खांसी करते हैं और उनको लगता है कि उनके पेट के अंदर दर्द हो रहा है। जैसे ही खांसी करेंगे और एब्डोमेन में पेन जैसे उनको लगेगा और पेन होगा, तो उसमें काम आने वाली एक बहुत ही बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है बेलाडोना। अगर बेलाडोना 30 का उपयोग 4 ग्लोब्यूल सुबह, 4 ग्लोब्यूल दोपहर और 4 ग्लोब्यूल शाम को आप करते हैं, तो खांसी के साथ में आपको पेट दर्द की समस्या से पूरी तरह से छुटकारा मिल जाएगा। थैंक यू।